अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब ये साढ़े इलाके एक जाकिर जौन अब्बास कहलू है ते जाकिर जौन अब्बास बच्चा है जाकरी करंदा पे। ये तकरीबन 2 4 6 8 10 11 बकरे रखी पे कुर्बानी वाले इन्हां दी खिदमत की पे। ये देखो कच्ची खजूर खवेंदा पे इन्हें को बकरे कुर्बानी दे तैयार थे खड़न बैठा इन्हें दे पिछे ए दीद रखी बैठे महल दे भी महल मेरा भूखा तसा फिटेंगे बैठे दिया बस थोड़े दीवार रह गए वेक वैसी माल पिछे इंदा ये बात अपने सिस्टम में लगा वधारा सी। ये हुण पिंड मजदूरा हुणे घट है बा हुणे वो पिंड कच्ची खजूर उन्हें खवाइस ये उनका महल छां ते बधीच गए। बाकी जरा महल है बस ये हुण सफाई थी बारिश आ पई रात माहौल सारा ख़राब थिया पे। ये जा सुकेंदे बैठन ये उनका छोटा भाई चौड़ा थिया पे मोबाइल अपने अगो रखी पे हुण तक शायद फिल्म लेता रह गए। ये उन्हें दी बैठक के डेरा है इन जाते जाकिर जौन अब्बास की रिहाइश है पिछा घरन ये बैठक है। जौन अब्बास क्या हाल है ठीक हो? ठीक अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है अल्लाह दा तबीयत सटन तू साल दो हुण जाकरी छोड़ी पे हो सो फिलहाल जेदा कुर्बानी लांदी वारन ना इतना मजदूर लगे परन बस समझ से पढ़ाए वाला। अच्छा आज वक्फा है आज वक्फा है बारिश है भाई। अच्छा मनना हाथ झंग वत कन से गए इंशाअल्लाह तुम्हारी दुआ है। अच्छा हां बात इंशाअल्लाह हूं बात को प्रोग्राम है पाए। अच्छा चलो ठीक है अल्लाह खैर करे। एक कमी थोड़ी दीवार रह गया जी बातें मार हुन वेकवे से व्यापारी लगदे पाए। जय जय ठीक है अल्लाह कामयाबी दिवे ठीक दुआ करे।